ये बगुला अपने बच्चे को शिकार करना सिखा रहा था और उसे पानी में बिना शोर मचाए मछली पकड़ने को कहता है। लेकिन छोटा बगुला अभी उतना अच्छा शिकारी नहीं था, लेकिन फिर भी छोटा बगुला एक मछली को पकड़ लेता है। तभी सामने खड़ी चिड़िया ये सब देखकर वो भी मछली पकड़ने का सोचती है और चुपके से पानी में जाकर एक मछली पर हमला करती है, लेकिन उसके चोंच में मछली की जगह घास फूस फंस जाता है। फिर बगुला जब सामने से मछली लेकर आ रहा था तभी उसका पैर एक पत्थर से टकरा जाता है और मछली हवा में उछल जाती है। चिड़िया मछली को अपनी तरफ आता देख उसे पकड़ने की कोशिश करती है, लेकिन मछली चिड़िया के साइज से भी बड़ी थी, जिससे वो नीचे दब जाती है। फिर कुछ देर बाद रिचर्ड और मैक्स में रेस लगता है, जिसमें चिड़िया बगुले पर भारी पड़ रही थी और दोनों उड़ते हुए आसमान पकड़ लेते हैं। तभी मैक्स रिचर्ड को और ऊपर जाने से मना करता है, क्योंकि ऊपर हवा बहुत तेज चल रही थी। तभी रिचर्ड का बैलेंस बिगड़ने लगता है और वो तेजी से नीचे की ओर गिरने लगता है। तभी बगुला फुल स्पीड में उसकी तरफ जाता है और समय रहते उसकी पूंछ को पकड़ लेता है, जिससे चिड़िया की जान बच जाती है। नेक्स्ट पार्ट के लिए लाइक कर